क्लॉकी नाम की एक अलार्म क्लॉक आता है जिसमें एक बहुत ही ज्यादा यूनिक फीचर है, क्योंकि अगर अलार्म बजने के बाद भी आप नहीं उठते तो ये अलार्म क्लॉक आपके घर के बाहर चला जाता है और कहीं भी जाकर छुप जाता है, जिससे आप इसे ना ढूंढ पाओ और आपके पैसे वेस्ट हो जाए। और अगर आपके पैसे बचने हो तो आपको किसी भी हाल में उठना ही पड़ेगा। सुबह उठने का क्या मस्त तरीका है। पसंद आई तो लाइक करना, क्योंकि अगर यहाँ तक देखी है तो पसंद आई ही होगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को दबाना मत भूलना। And thanks for watching this video.